क्या आपने कभी सोचा नहीं कि हमें हिचकी क्यों आती है? क्योंकि हमें बचपन से बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तब हमें हिचकी आती है। लेकिन एक मिनट, तुम्हें कौन याद करेगा? तो चलो बताते हैं इसके पीछे का कारण। तो देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक मसल्स होती है जिसे हम लोग डायफ्राम कहते हैं, और इसका मेन काम होता है लंग्स को हवा भरने के लिए जगह देना, यानी कि उसकी मदद करना। और अगर हम जल्दी जल्दी खाना ठूस लेते हैं तो जिसकी वजह से हमारा पेट एक ड्रम बन जाता है, और यही फूला हुआ पेट हमारे डायफ्राम पर दबाव डालता है, और इसी की वजह से हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है। नहीं तो तुम्हें कौन याद करेगा? तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।